Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone. What's up guys, this is Arjun and welcome to another episode of Technology। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि दोस्तों अपने फोन को वॉइस से कैसे कंट्रोल करें। जी हाँ दोस्तों, आप अपने फोन को वॉइस से कंट्रोल कर सकते हैं। दोस्तों इसके लिए सिर्फ आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी। दोस्तों इस एप्लीकेशन को कैसे यूज करना है वो मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। दोस्तों अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन पर टैप करें। और दोस्तों मेरे चैनल पे आपको म्यूजिकल और टेक्निकल वीडियो दोनों मिलेंगे। तो दोस्तों जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और दोस्तों इस वीडियो को शुरू से एंड तक देखें और दोस्तों बीच में स्किप ना करें। दोस्तों बिना समय गवाए चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों अपने फ़ोन को वॉइस से कंट्रोल करने के लिए दोस्तों आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी जिसका नाम है वॉइस एक्सेस। दोस्तों ये ऐप प्ले स्टोर पे अवेलेबल है। दोस्तों आप उधर से डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक भी दे रखी है, आप उधर से भी इंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसे ही आप इस ऐप को इंस्टॉल करोगे दोस्तों ये वॉइस एक्सेस की परमिशन मांगेगा। तो दोस्तों आप वॉइस एक्सेस की इसको परमिशन दे देना। तो दोस्तों जैसे कि मैंने अभी तक वॉइस एक्सेस की परमिशन दे रखी है। तो दोस्तों इस ऐप के हेल्प से अपने फ़ोन को वॉइस से कैसे कंट्रोल करना है दोस्तों उसका ट्यूटोरियल मैं आपको बता दूंगा। दोस्तों ये इसको ऐप को यूज़ करना काफ़ी इजी है, सिंपल है। दोस्तों इसको यूज़ करने में कोई डिफ़िकल्टी नहीं है दोस्तों। तो मैं आपको बताता हूँ इसको कैसे यूज़ करना है। दोस्तों जैसे ही आप अपने ऐप पर क्लिक करोगे दोस्तों यहाँ पर नंबर टाइप के आपको दिखने देंगे। दोस्तों इस टाइप के आपको नंबर दिखेंगे। तो दोस्तों आपको कुछ इंस्ट्रक्शन देना होगा तभी ये काम करेगा। तो दोस्तों उसका ट्यूटोरियल मैं आपको बताता हूँ। देखिए 11 Go home 10 8 16 9 22 Go home 4 Go home 12 Go home 6 Go home। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा कि दोस्तों इस ऐप को कैसे यूज़ करना है। दोस्तों हर ऐप के बनाने के पीछे कुछ ना कुछ पर्पज़ होता है। तो दोस्तों इस ऐप को बनाने के पीछे पर्पज़ ये था कि जो फिजिकली चैलेंज्ड लोग होते हैं, जो अपने मोबाइल को ठीक से यूज़ नहीं कर पाते दोस्तों, वो इस ऐप के माध्यम से अपने मोबाइल को ठीक से यूज़ कर पाएंगे। तो दोस्तों इस ऐप को बनाने का पर्पज़ यही था। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ अगर आपको पसंद आया तो दोस्तों लाइक पर क्लिक करिए और दोस्तों सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए चैनल को इस तरह के टेक्निकल और दोस्तों म्यूज़िकल वीडियो देखने के लिए। दोस्तों थैंक यू फॉर वॉचिंग।